दोस्तों ये हमारे पास आई है हीरो होंडा की पैशन प्लस गाड़ी। ओल्ड मॉडल है, 10 मॉडल के आसपास होगा। तो इसकी जो ये वाली पोजीशन है बिल्कुल ही मतलब कि सूखी हो चुकी है, ड्राई हो चुकी है। ठीक है, नीचे वाली देखिए और ऊपर वाली भी देख लीजिए। ठीक है, आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो इसका मेरे हिसाब से जो इसका ऑयल पंप की गिरारी है वो ख़त्म हो चुकी है। टाइमिंग चैन की बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है और इसको जल्दी से मैं खोलकर देखता हूँ इसमें क्या मगे गड़बड़ हो चुकी है। मेरे हिसाब से केम इसकी चली गई है, केम और रोकर चली गई है। अगर देखते हैं खोलकर जल्दी से। ठीक है, दोस्तों हमने जैसे इसको खोला तो आपके सामने इसकी जो हेड केम है वो ख़त्म हो चुकी है। ठीक है, वायरिंग तो तोड़कर बीच में चला गया है, पता नहीं कहाँ कहाँ गया होगा। मिक्सर बहुत ख़राब हो चुकी है यार, बुरी हालत हो चुकी है अंदर से। बाकी जल्दी से इसके टाइम में जानकर करता हूँ एडजस्टमेंट, कोई पुराने डाल कर देख लेते हैं कोई टाइम पास के लिए, ताकि कस्टमर नेक्स्ट मंथ इंजन कराएगा तो ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे। ठीक है, कंडीशन चेक कीजिए आप। ऑयल पंप की गरारी की वजह से ये दिक्कत आती है जब भी आती है। तो अभी फिलहाल यही काम करना है, बाकी देखते हैं ये गाड़ी स्टार्ट होती है नहीं होती। दोस्तों गाड़ी कंप्लीट कर दी है, लेकिन आवाज़ पर मत जाना, गाड़ी हमने स्टार्ट की है। ठीक है, गाड़ी कस्टमर को स्टार्ट चाहिए, आवाज़ चाहे कोई भी आए। ठीक है, क्योंकि अगले महीने इसका काम हो जाएगा इंजन का पूरा, तो फिर उसको सारा सामान नया डालेंगे। लेकिन अभी मैं स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। हमारा पंप चल रहा है और गाड़ी ओके स्टार्ट कर दी है। पहले तो इसकी बहुत ज़्यादा साउंड थी, लेकिन अभी फिर भी ठीक है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।